तो हेलो एवरीवन, कैसे हो? फिर से एक नई वीडियो के अंदर स्वागत है। तो आज का मेरे वीडियो का टॉपिक ये है कि गाड़ी के अंदर से ना इरिटेटिंग सी नॉइज आती है जब भी हम गाड़ी कहीं खड्डे वाले रास्ते में चलाती हैं या फिर उबड़ खाबड़ मतलब कि टेढ़ा मेढ़ा रास्ता है जिसके ऊपर गाड़ी झूल रही है। जैसे कि अब गाड़ी प्लेन रोड पे चल रही है, वो ऐसे ऐसे उछल रही है। ठीक है, तो उसके अंदर से ना गाड़ी के अंदर से ना खड़ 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 ऐसे आवाज आने लग जाती है। लोग नई गाड़ी लेते हैं उसके अंदर से भी आती है, चाहे पुरानी हो उसके अंदर से भी आती है। तो मैं आज आपको यही बता देता हूँ कि ये जो आवाज़ है ये क्यों आती है। सबसे पहली बात, जैसे कि हम गाड़ी के अंदर ना सामान रख देते हैं, जैसे कि हमारे गॉगल्स हैं या फिर कुछ भी है, पेन, तो हम ना वो डैशबोर्ड के ऊपर रख देते हैं या फिर हम रख देते हैं इनके अंदर, जो स्टोरेज बॉक्स जो होते हैं, ग्लव बॉक्स, इनके अंदर रख देते हैं। अब मान लो कि गाड़ी खड्डे के अंदर जाएगी तो गाड़ी भी हिलेगी। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ डैशबोर्ड हिलेगा, अगर पूरी गाड़ी हिलेगी तो अंदर का सामान भी हिलेगा। ये नहीं कि अब स्टेयरिंग भी हिलेगा, सारा कुछ हिलेगा। जो मतलब कि ऐसी पड़ा है हमारा फ्री सामान वो पड़ेगा, मतलब कि हिलेगा। जैसे कि अब गाड़ी खड्डे के अंदर गई, अब मान लो हमारे गोगल्स पड़े तो वो उसी के साथ लग के आवाज आएगी, मतलब कि वो एकदम उछलेगा फिर नीचे आएगा। ठीक है, तो ये आवाज आ जाने लग जाती है। उसके बाद जैसे कि हम पेन ड्राइव रख लेते हैं गाड़ी के अंदर, चिल्लर पैसे रख लेते हैं, सिक्के। ठीक है, जैसे कि अब मान लो हमने इधर पैसे रखने हैं और अब गाड़ी जैसे खड्डे के अंदर जाएगी तो इधर भी अगर मान लो प्लास्टिक होती, ये मतलब कि अब मैंने मैट लगाया हुआ है इसके इधर, अगर मान लो इधर प्लास्टिक होती तो इसकी आवाज़ ऐसे आती है। अब मान लो कि खड्डे के अंदर गई है गाड़ी, ऐसे तेज आती ऐसे। ठीक है, और अब देख लो इसके ऊपर लगा हुआ है मैट, अब इसके ऊपर कोई आवाज़ नहीं आ रही। ठीक है, और इधर भी मैंने मैट लगाया हुआ है, जो भी कुछ रखना पड़ जाता है, मान लो इधर भी पड़ा है तो इधर भी नहीं आएगी। उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ ग्लव बॉक्स का। तो इसके अंदर दो ग्लव बॉक्स हैं, एक ये और एक ये। तो चलो सबसे पहले इसको खोल लेते हैं, अपर ग्लव बॉक्स को। तो अपर ग्लव बॉक्स के अंदर कुछ नहीं पड़ा, ये पर्स पड़ा और ये सॉप पेपर पड़ा है। ठीक है, तो ये तो कुछ आवाज़ करेंगे नहीं खास, प्लास्टिक की और मेटल की चीज़ें करती हैं। ठीक है, अब मान लो ये रबड़ है, रबड़ तो कुछ करेगी नहीं है, देखो। ठीक है, उसके बाद ये कर लेते हैं लोअर ग्लव बॉक्स। अब इसके अंदर जैसे कि मान लो ये पड़ी है हमारी मोबाइल चार्जर और ऑक्स लीड, ऑक्स केबल। ठीक है, अब मान लो इसके नीचे ये चीज़ नहीं है, मतलब कि ये मेरे गाड़ी के कागज है, इसके अंदर ये चीज़ नहीं है, सिर्फ ये ऐसे पड़े हैं इसी के अंदर। अब मान लो गाड़ी गई है खड्डे के अंदर एकदम, तो ये देखो ये कैसी आवाज़ कर रहे हैं। ठीक है, अगर मान लो कम पे भी गई है तो भी देखो। अब मैं बिल्कुल हल्का सा उठा रहा हूँ और इसको छोड़ रहा हूँ। ठीक है, अब मान लो लगातार खड्डे आ रहे हैं तो गाड़ी का ये हिलता रहेगा, ऐसे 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 उछलेगा ये। ठीक है, तो इसलिए मैंने सबसे पहले रखा है गाड़ी का कवर। आप कोई मैट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि मैंने इधर करा हुआ है, इधर भी कर सकते हैं आप। फिर उनके ऊपर ये रखी है। अब देखो, अब मान लो कि गाड़ी खड्डे के अंदर गई और ये देखो कोई आवाज़ नहीं है। ठीक है, तो चलो इसको कर देते हैं हम बंद। उसके बाद मैं बता देता हूँ आपको कि गाड़ी की ना छत खड़कने लग जाती है थोड़े टाइम के बाद। मान लो कि कोई गांव के एरिया में रहता है या फिर कहीं भी रहता है, मान लो कि जहाँ पे कुत्ते ज़्यादा रहते हैं, तो वो ना गाड़ी की ना छत के ऊपर चढ़ जाती हैं। बाहर जो है इसके ऊपर, ये अंदर का पैनल है, इसके ऊपर जो मेन छत है टीन की बनी होती है छत, तो वो ना खड़कना शुरू हो जाती है। वो कुत्ते चढ़ जाते हैं बोनट से, फिर छत पे चले जाती हैं, तो वो लगातार ही चढ़ते रहते हैं, तो इससे ना छत खड़कने शुरू हो जाती है। वो प्लेन रोड पे भी खड़कती है, अगर हल्का सा माइनर सा भी खड्डा आ गया तो भी खड़केगी वो। ठीक है, तो छत का सिर्फ इलाज है डैम्पिंग, छत को घर पे ना छेड़ें। ठीक है, क्योंकि अगर छत हिल गई गाड़ी की या फिर कुछ भी हमसे, अगर हम मान लो कलाकारी कर रहे हैं, डबल टेप लगा रहे हैं, फेविक्विक से जोड़ने की पैनल की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो गत्ता है ये उसके साथ चिपक जाए टीन की जो प्लेट है ऊपर। ठीक है, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, वो हट जाएगी थोड़े टाइम के बाद। ठीक है, उसके बाद आ जाती है डोर के अंदर से नॉइस आ रही है, हालांकि मेरी गाड़ी में नहीं आ रही, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। अब मान लो कि हमारे दरवाजे खड़कने लग गए, अब वो क्यों खड़कते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि हम इसके अंदर छोटी मोटी चीज़ें रख लेते हैं, अब इसके अंदर कुछ भी नहीं है, ये नट लगा हुआ है इसी के साथ। अब इसके अंदर हम छोटी मोटी चीज़ें रख लेते हैं। अब मैं आपको कैसे एग्जांपल दूँ, मान लो इसके अंदर हमने पेन रख लिया या फिर रख लिया हमने पेन ड्राइव, हालांकि रखते नहीं है लोग, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ।
तो अब गाड़ी खड्डे के अंदर जाएगी तो ये भी इसके अंदर से मतलब कि ये सामान हिलेगा। ठीक है, उसके नीचे आ जाती है ये ना, तो ये बोतल होल्डर है, बस ऐसी स्टोरेज स्पेस है एक। इसके अंदर भी कोई मेटल की चीजें ना रखे, ना प्लास्टिक की, मैंने कुछ भी नहीं रखा हुआ। ये मैं आपको दिखा देता हूँ एक बारी, ये देखो। ठीक है, अब मैं आपको एक बार दरवाजा बंद करके दिखा देता हूँ, कोई खड़कने की आवाज नहीं है। अब मान लो ये मैंने खोला दरवाजा, अब मैं इसको बंद कर रहा हूँ, देखना कोई आवाज नहीं आएगी, इरिटेटिंग सी सिंपल है जो आती है। ठीक है, इधर की भी बता देता हूँ, ये देखो, ये मैं आराम से खोल रहा हूँ क्योंकि इधर है दीवार। ये देखो, अब इसके अंदर कुछ नहीं पड़ा है, इसके अंदर मैंने कपड़ा रखा है, कपड़ा हम रख सकते हैं, कोई भी मेटल की प्लास्टिक की चीज़ नहीं रखनी। अब देखो मैं ये बंद कर रहा हूँ इसको, ये ठीक से बंद नहीं होया, देखो कोई आवाज़ नहीं आई। ये तो उसकी आती है जब ये दरवाज़ा लॉक के अंदर फंसता है, ये इसके अंदर। ठीक है, फिर बात कर लेते हैं हम, जो ये दिए होते हैं हमारे ये सीट बेल्ट के, ये इरिटेटिंग नॉइज करते हैं। अब देखो आजकल टेक्नोलॉजी बढ़ गई है, 2014 मॉडल है, इसके अंदर नहीं आता था सीट बेल्ट रिमाइंडर। अब मान लो जैसे कि हमने गाड़ी ऑन करी है, कोई ब्लिंक नहीं आ रही कि ड्राइवर ने सीट बेल्ट लगाई है नहीं लगाई है। ठीक है, आजकल टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ चुकी है, तो इसके अंदर टी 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 ऐसे बीप आती है कि सीट बेल्ट नहीं लगाई हुई ना ड्राइवर ने ना फिर कंडक्टर ने। अब मान लो जैसे कि हमने सीट बेल्ट नहीं लगाई हुई और गाड़ी जा रही है खड्डे वाले एरिया में, ये सीट की आई थी लोग की। अब मान लो गाड़ी जा रही है खड्डे वाले एरिया में, तो ये देखो ये इसके साथ टच होएगा, ये प्लास्टिक है जो इसके पीछे, इसके साथ टच होएगा। ठीक है, जितनी बार भी गाड़ी जाएगी खड्डे के अंदर, या फिर इसका एक इलाज है, या तो सीट बेल्ट ही लगा लो या फिर इसको डबल टेप के साथ इधर ही चिपका लो। ठीक है, सेम वहीं अप्लाई हो जाएगा। अगर गाड़ी खड्डे में जाएगी तो ये देखो ये ऐसे खड़केगा, तो हम इधर भी सेम अप्लाई करके टेप इधर लगा सकते हैं, या फिर सीट बेल्ट। अगर मान लो गाड़ी के अंदर कोई बैठा भी नहीं है तो मैं आपको एक जुगाड़ बता देता हूँ। अब जैसे गाड़ी के अंदर कोई भी नहीं बैठा तो ये लगा के ही चल लो। ठीक है, सीट बेल्ट इसी के अंदर लगा के चल लो, जो इधर लॉक दिया होता है ये रहा, इधर इसी के साथ लगा के चल लो, चाहे गाड़ी के अंदर हो चाहे ना हो, या फिर डबल टेप वाला तरीका सही है। बाकी ये ऊपर तो ऐसे जाएगा नहीं है, देखो ये कि हम इसको ऊपर कर दे, इधर इसी के साथ जिसके पीछे चमड़ा है इसी के साथ लग जाए। ठीक है, तो चलो अब चलते हैं पीछे, मतलब गाड़ी के बैक साइड। तो अब आ गए हम गाड़ी के पीछे, मतलब कि बैक साइड। ठीक है, तो अब इधर का बता देता हूँ, इधर भी जो इसके अंदर हम रख देते हैं, जैसे कि अब मैंने गाड़ी रिपेयरिंग के लिए दी हुई थी, ये मैंने खुद प्रॉब्लम फेस की है। ठीक है, अब जैसे कि गाड़ी आ गई, हम इसको लेके गए थे, गांव में गए थे, मतलब कि हम तो उधर ना गाड़ी बहुत खड़क रही थी। अब हमने सोचा या तो रिपेयरिंग करवाइए, कोई मतलब कि रह गई हो कमी पेशी। ठीक है, तो वो सारी चेक करी हमने, दरवाजे दरवाजे इसके खोल के, मतलब कि हमने ये नहीं खोला इसका पैनल, मतलब कि मैंने चेक किया कि सारा मतलब कि गाड़ी का कुछ खुला तो है नहीं, सिर्फ आगे से रिपेयर हुई है बम्पर। ठीक है, तो ये आ किस चीज़ की रही आवाज़, ना इसकी कोई छत खड़क रही ना दरवाजे खड़क रहे। तो उसके अंदर देखा तो इधर नट भरे हुए इसके अंदर स्क्रू। ठीक है, जो रख देते हैं रिपेयरिंग वाले, इसके अंदर भी नट पड़े और उधर चारों विंडो में। अब ये नहीं पता गाड़ी आगे से रिपेयर हुई चारों में क्यों रखे हुए थे, तो वो चारों के अंदर से निकाले, फिर मेरे को तसल्ली हुई कि इनकी आवाज़ आ रही थी, कोई खड़कने की नहीं आ रही थी। ठीक है, तो एक बारी आप भी चेक कर लेना, अगर रिपेयरिंग के लिए दो गाड़ी तो वो ना नट भर देते हैं इनके अंदर, जैसी भी उन्हें जगह मिलती है कि अपने हाथ में न रखे, इधर ही रख दे। फिर उसके बाद आ जाती है, अब जैसे कि मैंने सीट कवर बनवाए हुए हैं मैगजीन होल्डर वाले, हम इसको मैगजीन होल्डर कह देते हैं। हालांकि इसके अंदर कोई जैसे कि आवाज़ तो आएगी नहीं क्योंकि यह रबड़ का। अगर मान लो इसके अंदर हम 2 चाबियां डाल देते हैं, ये लोहे की स्टील की चाबियां डाल दी 2। ठीक है, तो अब गाड़ी जैसे खड्डे के अंदर जाएगी तो इसके अंदर से भी इरिटेटिंग आवाज़ आएगी। अब इसके अंदर सिर्फ पड़े हैं ये कप, ट्रांसपेरेंट कप। ठीक है, फिर उसके बाद इधर भी यही सेम अप्लाई है, ये मैंने रखा हुआ है, ये जो गाड़ी का होता है ट्रायंगल, एमरजेंसी ट्रायंगल कह लो इसको। ठीक है, और पड़े इसके अंदर अखबार और नीचे है कपड़ा। ठीक है, ये तो कोई कुछ खास आवाज़ करेगा नहीं क्योंकि ये है कवर में। ये देखो ये मेरे इसके साथ उंगलियां टच हो रही ना, इसकी आ रही है। मान लो खड्डे के अंदर जाएगी तो ये देखो
स्मूथ, कुछ नहीं आ रही आवाज़। ठीक है, ये इरिटेटिंग सी लगती हैं, ऐसे लगता है कि गाड़ी पूरी खड़कना शुरू होगी। उसके बाद आ जाती है बारी इनकी पीछे की, जो ये है हमारे सीट बेल्ट वाले। वो मैंने बताया था कि या तो डबल टेप से चिपका लो, मैंने डबल टेप तो चिपकाई नहीं क्योंकि निशान पड़ जाएंगे और हटेगी भी नहीं। ये मैंने लगा रखी है इसकी, देखो ये सीट बेल्ट। ठीक है, ये पड़ा है बैग मेरा। अब ये देखो मैंने दोनों तरफ लगाई हुई है सीट बेल्ट। मैं आपको एक बार दूर से लुक दिखाता हूँ। ये मैं उठ जाता हूँ इधर, ये देखो। ठीक है, उसके बाद बारी आ जाती है हमारे लास्ट पार्सल ट्रे की। पार्सल ट्रे सबसे ज़्यादा नॉइस कर दिया है गाड़ी के अंदर जब ये जाती है खड्डों के अंदर, तो इसका भी मैंने जुगाड़ कर रखा है। ठीक है, जो मैं आपको एक बार डिग्गी खोल के दिखाऊंगा। अब आप ये देखो, ये उठ नहीं रही पार्सल ट्रे। ये किस लिए नहीं उठ रही वो मैं आपको बताऊंगा पीछे जाके, मतलब कि डिग्गी खोल के इसकी बताऊंगा। ठीक है, तो गाड़ी के जो मेन होते हैं वो तो मैंने आपको बता दिए इंटीरियर के। ठीक है, और मान लो जो ये फ्लोर के ऊपर या कुछ चीज़ पड़ी है या फिर कुछ हमने लगाया हुआ है प्लास्टिक का पार्ट, ठीक है, तो वो भी इरिटेटिंग से आवाज़ करेगा अगर वो सही से चिपका हुआ ना हो। ठीक है, या फिर हमने ऐसे ही रख रखा हो। तो अब आप देख लो मेरी गाड़ी के अंदर कुछ भी नहीं है। ये देखो सारी प्लेन है। वो आगे जो डैशबोर्ड मोबाइल होल्डर है वो भी चिपका हुआ है उसके साथ, डैशबोर्ड के साथ। और ये जो लगा हुआ है कंडा वो भी चिपका हुआ है। अब गाड़ी के अंदर कुछ भी नहीं है, देखो आप, सारी एकदम साफ पड़ी है गाड़ी। ठीक है, तो चलो मैं आपको एक बारी लास्ट बता देता हूँ डिग्गी का। उससे पहले एक बात तो रहेगी, और सिर्फ ये ही आवाज़ नहीं करता, ये भी आवाज़ करते हैं। ये इसका मतलब कि इसका तो टाइट है। ठीक है, कोई गाड़ी का ढीला हो जाता है कोई टाइम के बाद, ये ऐसे होता है सबके अंदर। पर वो ना ऐसे पीछे जाने लग जाते हैं, ये जा नहीं रहा। ठीक है, तो वो ना इसके साथ टच करता है ये। अब इसके अंदर तो नहीं जा रहा, जो गाड़ी पुरानी हो जाती है ठीक है तो उनके अंदर जाता है ये, पूरा इसके साथ टच होने लग जाता है, तो वो भी आवाज़ करता है। तो उसका भी यही इलाज है कि डबल टेप से कर लो या फिर इसको रिप्लेस, मतलब कि नया ही लगवा लो इसको। ठीक है, उसके बाद बात आ जाती है इनकी, ये हैंडल दी होती हैं पकड़ने के लिए। तो इसके अंदर मतलब कि आजकल गाड़ियों के अंदर आ रही हैं, जैसे कि हमने ये किया, ये एकदम जा रहा है इसके ऊपर मतलब ये आवाज़ कर रहा है छत के साथ लग के, ये देखो। ठीक है, आजकल आगे जैसे कि हमने इधर किया वो सिर्फ आराम से जाएगा, उसके अंदर या तो स्प्रिंग पता नहीं क्या मैकेनिज्म है उसका, वो ऐसे जाएंगे बिल्कुल आराम से। अगर हमने एकदम से भी छोड़ा ना वो ऐसे जाएंगे एकदम आराम से, कुछ आवाज़ नहीं आएगी। हालांकि इसके तीनों अभी टाइट हैं, मगर ये देखो आवाज़ नहीं कर रहे। ये ज़्यादा मैं दबा रहा हूँ तब कर रही है, अगर मैं इनको बिल्कुल हल्का सा दबाता ही देखो, अब मैं तेज़ कर रहा हूँ, ये देखो कोई आवाज़ नहीं कर रही। ठीक है, ये तीनों में यही आ जाएगा। ठीक है, ये 3 दिए हुए हैं, ड्राइवर साइड का नहीं दिया था, एक कोई भी गाड़ी में हो जगह दी हुई है सिर्फ, ये देखो सिर्फ 3 दिए हुए हैं। तो चलो मैं अब आपको बता देता हूँ कि मैंने पार्सल ट्रे के ऊपर क्या जुगाड़ कर रखा है और डिग्गी के अंदर से भी क्या क्या सामान हमारा खड़क सकता है। ठीक है, तो चलो सबसे पहले इसकी खोलते हैं डिग्गी। तो अब ये मैंने खोल ली इसकी डिग्गी। तो ये देखो पार्सल ट्रे के नीचे ना मैंने डबल टेप लगा रखी है। मैं अब इसको उठाऊंगा तो जो इसका होता है चिपकूंगा वो हट जाएगा, तो आप इधर से देख सकते हैं। ठीक है, तो अब ये खड़केगी नहीं, ये मेरी आवाज़ आ रही है उंगली की, ये इसके साथ चिपक चुकी है। ठीक है, तो आप भी ऐसे ही कर सकते हैं। हालांकि इसके नीचे रबड़ दिए तो होते हैं, ये इधर रबड़ दिए होते हैं पर वो कामयाब नहीं होते। ठीक है, वो देखो आपको दिख रही होगी वाइट सी, ये मैंने पार्सल ट्रे चिपका रखी है इसके साथ। ठीक है, कोई आवाज़ नहीं करेगी। उसके बाद इसके अंदर लगी हुई है CNG। ठीक है, जिनके अंदर CNG नहीं लगी होती, मतलब कि डिग्गी जिनकी होती है, तो उसके अंदर भी ना वो मतलब कि जैक और होते हैं जो इसके रेंच होते हैं वो ऐसे ही रख देते हैं, वो इस डब्बे के अंदर नहीं रखते। तो आप देख सकते हैं मैंने इस डब्बे के अंदर रखे हैं और ये भी कितना फंसा हुआ है इसके अंदर।
ये निकालना भी इसको बहुत मुश्किल है। ये ऊपर उठा रहा हूँ मैं, निकल नहीं रहा। ये इसके साथ फंसा हुआ है तो इसकी कोई आवाज़ नहीं है। और स्टपनी भी देखो, अब मैं स्टपनी देखो एक बार ये उठा के दिखाता हूँ तो गाड़ी भी उठेगी। देखो ये देखो, तो ये भी फंसी हुई है। तो आप भी ना ऐसे ही चीज़ें रखा करें जो अटकी रहे किसी चीज़ के साथ, खड़का ना करे कोई, ठीक है। बाकी ये तो सारा है ही ठीक। ये पैनल है, इसके सारे लॉक लगे, ये कुछ नहीं खड़कता, ठीक है। तो ओवरऑल गाड़ी हो चुकी है कंप्लीट, ठीक है। जो जो चीज़ें खड़कती थी वो मैंने आपको बता दिया। दूसरा एक बार आप ये भी देख लेना कि इनके लॉक सही से इनके लगे हुए हैं। ये सीट आगे पीछे नहीं हो रही, नहीं तो वो खड़कती है, ठीक है। इसका लगा हुआ है, ठीक है। तो ओवरऑल गाड़ी हो चुकी है कंप्लीट, ठीक है। तो आप भी ऐसे ही कर सकते हैं, सेम अप्लाई तरीके जो जो मैंने आपको बताए हैं। तो चलो अब वीडियो को कर देते हैं एंड। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।